क्या आप जानते हैं कि सबसे पहले छींक किससे आई? तो आपके पास जवाब देने के लिए 10 सेकेंड्स है। अपना जवाब कमेंट बॉक्स पर शेयर कीजिए। Knowledge is light. Knowledge is light. Knowledge is light. तो इसका जवाब ये है कि सबसे पहले छींक हजरत आदम अलैहिस्सलाम को आई। और हमें ये भी मालूम होना चाहिए कि छींक आने पर अल्हम्दुलिल्लाह कहा जाता है। कमेंट बॉक्स में चेक कर लीजिए आपका जवाब सही है या गलत। अच्छी नियतों के साथ इस वीडियो को शेयर कीजिए।